हाय दोस्तों, खुलुमबाई, नमस्कार, आदाब। फ्री यूट्यूब चैनल में आप लोग को फिर से स्वागत है। आज हम लोग क्या है, आलू को हार्वेस्ट करने के लिए आया है। मतलब हिंदी में क्या बोलता है, निकालने के लिए आ रहे हैं हम लोग आलू को खेती से, है कि नहीं। अभी हम लोग इसको क्या कितना बढ़िया से निकल रहा है, आप लोग बहुत बढ़िया से देखिएगा कैसा निकलता है हम लोग। और इसको हम लोग क्या पहले प्लाव चलाएगा, मतलब हाथ से किसी का प्लाव, मतलब नांगल को, है ना, हाल को। इसके बाद बोरों में क्या बोलते, इसका नांगल बोलता है। इससे हम लोग क्या करेगा, इसको थोड़ा खींचेगा, इसके बाद आलू को बहुत बढ़िया से निकालेगा। लेकिन ज़्यादातर हमारे आलू खेती में क्या हो रहा है, हम लोग बोरो भाषा में क्या बेसंगाली बोलता है, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं इसको हम लोग पता नहीं। आप लोग को मैं बहुत बढ़िया से दिखाऊंगा। ये देखिएगा, ये जंगल है, देखो सब कुछ जंगल लगा के रखा है ना। ये इसको देखिए, ये वाला जंगल है ना, उसको हम लोग क्या बोलता है, बेसंगाली बोलता है। ये देखो, लेकिन इसमें क्या है, इसका अंदर ही देखो ये आलू है। ये देख, मैं आपको आलू निकाल के दे रहा हूँ। आलू आलू ये है, आलू का पेड़ है। ज़्यादातर गया तो नहीं है। ये देखो, ये आलू है, ये वाला देख आलू है ना, ये आलू है। आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ, इस आलू को हम लोग निकालने वाला है। आप लोग बहुत बढ़िया से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को दिखा के जाऊँगा। चलो आप लोग को दिखाता हूँ। प्लाव है, देखो आप लोग बहुत बढ़िया से देखो, इसको हम लोग हाथ से खींचता है तभी आलू को निकालता है। आप लोग को बहुत बढ़िया से दिखाऊंगा। ये देखिएगा, ये देखिए, इसमें पकड़ता है प्लाव में, इसमें पकड़ता है। पकड़ने के बाद ये देखिएगा बहुत बढ़िया सा, इसमें एक लकड़ी रहता है। ये देखिए सा लकड़ी रहता है। और इसके बाद इसको क्या है, आप लोग को फिर दिखा रहा हूँ मैं आराम से, आप लोग बहुत बढ़िया से देखिए। इसके बाद ये लगाता है, ये फाल लगाता है। ये देखो, इसमें बोरों में फाल बोलता है। इसको बहुत बढ़िया से आप लोग देखिएगा। तो इसके बाद ये देखिए क्या है, इसमें क्या लगाया जाता है, लोहा लगाया जाता है, बहुत धार वाला लोहा। ये देखिएगा, ये देख आप लोग देखिएगा, इसे हम लोग आलू को